फ्रेंड्स अभी तक हमने इसकी पूरा इंजन कंप्लीट कर दिया। जैसे कि मैंने अभी इसका सिलेंडर हेड कंप्लीट किया था, तो सिलेंडर हेड कंप्लीट करने के बाद अभी मैंने इस पर कवर लगा दिया जिससे कि इसके ऊपर डस्ट वगैरह ना जाए। तो अभी यहाँ पर पीछे मैंने फिटिंग कर दिया इसका वैक्यूम पम्प, और यहाँ साइड से हमने फिटिंग कर दिया इसका काइटेलिक कन्वर्टर और एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, ओके, और टर्बो चार्जर। तो ये है इसका टर्बो चार्जर का मेन ऑयल पाइप जो कि देता है सीधे टर्बो चार्जर को ऑयल, और इसके नीचे बैक साइड में होता है इसका टर्बो ऑयल ड्रेन पाइप। ये इसका रिटर्न ऑयल पाइप है जो कि सीधे जाता है ऑयल सम्प पे, ओके। और यहाँ पर हमने फिटिंग कर दिया है ये इंटरकूलर का पाइप और रेडिएटर हॉस पाइप, और इस साइड फिटिंग कर दिया इसका रेडिएटर और रेडिएटर फैन अलाउड। और अभी बाकी की फिटिंग कर रहे हैं हम। तो अभी फिटिंग करेंगे इसके हाई प्रेशर पंप और फ्यूल इंजेक्टर और इसके दोनों कैम शाफ्ट को, इंटेक और एग्जॉस्ट, और इसकी वायरिंग हार्नेस। तो कंटिन्यूटी देखते रहिए, करते हैं इसकी बाकी की फिटिंग। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हमने इस इंजन में जितनी भी फिटिंग थी इसके EGR, टर्बो चार्जर, इंटरकूलर, एयर फिल्टर असेंबली, जितने भी इसके इंटरकूलर, रेडिएटर, रेडिएटर फैन, हॉस पाइप, इंटरकूलर पाइप, सब कुछ फिटिंग कर दिया है। अल्टरनेटर पावर स्ट्रिंग मोटर। तो यहाँ पर हमने रिप्लेस किया इसका न्यू फ्यूल फिल्टर, और हाई प्रेशर पंप की हमने इसमें सर्विसिंग करा के ली हुई है, और रेल कॉमन रेल की भी हमने इसमें सर्विसिंग कराई हुई है। और जो इसके फ्यूल इंजेक्टर है वो हमने इसमें चारों के कंट्रोल वाल चेंज किए हुए हैं, ओके। तो अभी मैंने इसमें 3 इंजेक्टर इसमें फिटिंग कर दिए हैं। तो यहाँ पर मैं ये 4 नंबर वाला, फर्स्ट नंबर वाला जिसका फ्यूल इंजेक्टर है, ये भी मैं इसमें फिटिंग करने वाला हूँ। तो करते हैं इसको फिटिंग। तो अभी हम यहाँ पर 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर इंजेक्टर फिटिंग हो चुका है। अब सिलेंडर नंबर 1 का जो इंजेक्टर है उसको फिटिंग करेंगे। तो आपको सबसे पहले फर्स्ट इसका सिलेंडर हेड के अंदर से अच्छे से क्लीनिंग कर देनी है। तो कोई भी बिल्कुल भी कार्बन नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से क्लीनिंग करने के बाद आपको इंजेक्टर फिटिंग करना होगा। तो इंजेक्टर फिटिंग करने के लिए आपको ये इसमें न्यू वार्सर होते हैं जो कि होते हैं 1.8 mm के, ये आपको रिप्लेस करने होते हैं। तो जब भी आप कंट्रोल वाल ओरिजिनल टाटा जेनुइन डालते हैं डल्फी, तो इसके साथ ही आपको ये नया वार्सल आता है किट में, और साथ में एक ये ओरिंग आता है, और ऊपर ये एक डस्ट कवर होता है और एक रिटर्न लाइन डस्ट कवर होता है जिससे कि इंजेक्टर लॉक ना हो। तो आपको इजीली इसको इस तरीके से लगा देना है, ओके। और इसके ऊपर आपको लगाना होता है इसका ब्रैकेट। तो ये होता है इसका ब्रैकेट, और इस ब्रैकेट के साथ आपको ये बोल्ट और वार्सल लगाना होता है। तो ये वार्सल बिल्कुल टेपर में होता है। तो इजीली आपको इस तरीके से इसका ये इंजेक्टर की फिटिंग करना होगा। तो अभी हमने यहाँ पर इसके चारों इंजेक्टर लगा दिए हैं, और सबसे पहले फर्स्ट आपको इसके चारों बोल्ट टाइट कर देने हैं, ओके। तो ये आपको 35 Nm की न्यूटन मीटर की पावर से इसके चारों बोल्ट टाइट करने हैं। और उसके बाद फिटिंग करेंगे हम इसके फ्यूल इंजेक्टर हाई प्रेशर पाइप। तो यहाँ पर इसमें पाइप जब आपको फिटिंग करने होते हैं तो आप ये नंबर इस पर मेंशन किया होता है R1, R2, R3, R4, ओके। तो इस पर R1 है, तो इस वाले को हम सिलेंडर नंबर 1 पर फिटिंग करेंगे। तो आपको इसके चारों बोल्ट टाइट करने हैं। तो जब तक इसके इंजेक्टर टाइट करते हैं तब तक मैं आपको इसके बाकी के पार्ट्स के बारे में बता देता हूँ। ये है इसका VGT टर्बो, जो कि हम बोलते हैं इसको टाटा मोटर्स वेरिएबल ज्योमेट्री टर्बो चार्जर, और टाटा सफारी इसी टेक्नोलॉजी को बोलती है 2.2 VTT वेरिएबल टर्बाइन टेक्नोलॉजी। और ये है डाइकोट है इसका CRDI सिस्टम, और जो VTT है वो है वेरिएबल टर्बाइन टेक्नोलॉजी। तो वेरिएबल टर्बाइन टेक्नोलॉजी जिसको हम VGT टर्बो बोलते हैं, सभी गाड़ियों में जो होता है। तो इसके सभी इंजेक्टर टाइट होने के बाद फाइनल मैं आपको बता देता हूँ। उसका हमने यहाँ पीछे की साइड से फिटिंग किया हुआ इसका वैक्यूम पाइप, इस साइड फिटिंग हो चुका है इसका रेडिएटर, फ्यूल फिल्टर, और इस साइड अंदर है इसका हाई प्रेशर पंप, ये है इसका पावर स्ट्रिंग बोतल रेयर वायर, और इस साइड फिटेड है इसका ऑयल फिल्टर, ऑयल कूलर, ओके। यहाँ पर फिटिंग है इसका अल्टरनेटर, और इस साइड फिटिंग करेंगे हम इस जगह से यहाँ तक इसका रेडिएटर हॉस पाइप। यहाँ पर फिटिंग होती है इसकी कॉमन रेल, और ये है इसके ग्लो प्लग, ओके। और ये है इसके ग्लो प्लग सॉकेट। तो यहाँ पर हमने इसके चारों ग्लो प्लग भी रिप्लेस किए हुए हैं, ओके। सभी ग्लो प्लग भी हमने इसमें नए डाले हुए हैं। तो अभी करते हैं इसको फिटिंग। तो अभी चारों इंजेक्टर टाइट हो चुके हैं। तो
आपको लगाना होगा इसमें फ्यूल हाई प्रेशर पाइप। तो ये आपको इस तरीके से लगाना होता है। तो अभी हम ये डस्ट कवर इसका हटा देते हैं। ओके, और ये आपको कुछ इस तरीके से इसका हाई प्रेशर पाइप लगा देना है। तो अभी फाइनली अभी हमने यहाँ पर इसके चारों हाई प्रेशर पाइप लगा दिए हैं। तो अभी आपको करनी होती है इसमें थोड़ी पहले हल्की सी एक दो बार क्रैंकिंग। तो क्रैंकिंग करने पर आपको यहाँ से इसका एयर ब्लीड करना होगा। तो इस पाइप के अंदर जो भी डस्ट वगैरह होगी, वैसे तो क्लीन है लेकिन फिर भी आपको पाइप लगा करके इसमें क्रैंकिंग करनी होती है। थोड़ा बहुत आपको फ्यूल हल्का सा फैलाना जिससे कि इंजेक्टर लॉक ना हो। तो अभी हम सारा इसका कार्बन निकालेंगे एक दो बार क्रैंकिंग करके। करो सेल्फ करो। तो यहाँ पर हम सेल्फ लगाते हैं पहले इसमें फर्स्ट। तो आप देख सकते हैं जो फ्यूल था वो आ चुका है। ओके, तो अभी एक एक करके हम इसके सभी पाइप फिटिंग कर देते हैं। तो सबसे पहले हम सिलेंडर नंबर 1 फिटिंग करते हैं। तो आपको ये डस्ट कवर हटाना होता है। डस्ट कवर हटा के आपको इजीली इस फ्यूल पाइप को इस तरीके से लगा देना है। तो ये इंजेक्टर बिल्कुल भी लॉक नहीं होगा अगर आप सावधानी से करते हैं तो। ओके, सेम इसी स्टेप से आपको सिलेंडर नंबर 2 का पाइप लगा देना है। इस कवर को हटा करके और इस पाइप को इस तरीके से लगा देते हैं। ओके, सेम यही स्टेप से हम सिलेंडर नंबर 3 का भी कर देते हैं। तो ये सिलेंडर नंबर 3 इंजेक्टर है इसका, तो इसको भी हमें इसी हिसाब से लगा देना है। ओके, और यही स्टेप से अभी हम सिलेंडर नंबर 4 का भी कैप हटा देते हैं और इसका ही पाइप लगा देते हैं। ओके, तो अभी एक बार और क्रैंकिंग करेंगे हम। और क्रैंकिंग करने के बाद फाइनली यहाँ से जब इसकी एयर ब्लीड हो जाती है तो इस चारों पाइपों को हम टाइट कर देते हैं। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्यूल आ चुका है 2 3 4। ओके, तो चारों सिलेंडर पर फ्यूल आ चुका है। तो अभी करते हैं इसको टाइट। तो अभी हमने इसके सभी पाइप टाइट कर दिए इसके इंजेक्टर की साइड से और इसकी कॉमन रेल की साइड से। तो ये फिटिंग करते हैं इसकी रिटर्न लाइन। तो यहाँ पर आपको ये इसके पीछे फ्यूल इंजेक्टर में डस्ट कवर होते हैं, ये सभी कैप आपको हटा देने हैं। ओके, तो ये कैप हटा दिए हैं। अभी लगा देते हैं इसकी रिटर्न लाइन। तो ये होती है फ्रेंड्स इसकी रिटर्न लाइन, जो कि काफ़ी हार्ड हो चुके हैं इसके सभी पाइप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रबड़ के पाइप हैं, ये बिल्कुल हार्ड हो चुके हैं हीट होकर के। अभी हम रिप्लेस कर रहे हैं ये न्यू रिटर्न लाइन। ओके, तो इसको भी हम इजीली यहाँ इस तरीके से इसके रिटर्न लाइन पर लगा देते हैं कंप्लीट करके। तो अभी हमने यहाँ पर कनेक्टेड कर दी है इसकी रिटर्न लाइन इसके फ्यूल इंजेक्टर से। तो इसकी जो पुरानी वाली रिटर्न लाइन थी वो भी हार्ड हो गई थी। तो आपको इंजन ओवरऑल करते टाइम ये रिटर्न लाइन इसकी रिप्लेस करनी चाहिए। और इसकी फ्यूल इंजेक्टर हमने सर्विस करके लिए हुए हैं, उसमें कंट्रोल वाल चेंज किए हुए हैं चारों इंजेक्टर में, हाई प्रेशर, कॉमन रेल। तो कंप्लीट इंजन ओवरऑल में आपको मैं इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक अब तक बता चुका हूँ। हमने इसमें पूरी टाटा जनरल पार्ट किट डाली हुई है, फ्यूल इंजेक्टर सर्विस किए हुए हैं, कॉमन रेल, हाई प्रेशर पम्प, डीजल फिल्टर, ऑयल फिल्टर, इंजन ऑयल सब कुछ डाल दिया है। तो अभी करते हैं इस कार को क्रैंकिंग और करके देखेंगे इसको स्टार्ट। तो यहाँ पर आपको इसके जो इंजेक्टर सर्किट होते हैं ये आपको थोड़ा एक क्रैंकिंग करने के बाद लगाने होते हैं। तभी ये मैंने क्रैंकिंग सॉकेट नहीं लगाए हुए इसके इंजेक्टर के, तो लगाते हैं इसको। तो एक बार और क्रैंकिंग करेंगे तो उसमें मेंशन किया हुआ यह है इंजेक्टर नंबर 4 का सर्किट, यह है इंजेक्टर नंबर 3 और यह है इंजेक्टर नंबर 2 और यह है इंजेक्टर नंबर 1 1। ओके, तो करते हैं एक बार और क्रैंकिंग।
तो जैसे आप जब लास्ट टाइम जब आपको क्रैंकिंग करनी होती है पाइप कसने के बाद, तो इससे जनरेट होता है इसके अंदर 240 बार का हाई प्रेशर। ओके, तो अभी इस समय इसकी जो कॉमन रेल है इसके अंदर जनरेट हो चुका है 240 का फ्यूल प्रेशर और 240 बार का। ओके, तो जैसे ही आप इस सॉकेट को लगाते हैं और कार में दोबारा से क्रैंकिंग करेंगे तो कार आपकी एक सेल्फ में, हाफ सेल्फ में ही स्टार्ट होगी। तो ये सबसे बढ़िया मेथड है, इसके इंजेक्टर लॉक ना होते हैं और इस तरीके से स्टार्टिंग भी काफ़ी बेस्ट रहती है। तो करते हैं इसको स्टार्ट। तो अभी हम सबसे पहले इसके इंजेक्टर के सर्किट लगा देते हैं। तो इंजेक्टर सर्किट लगाते टाइम आपको ध्यान रखना, तो ये छोटी सी एक ओरिंग का, ये रबर की ओरिंग आपको लगानी होती है। ओके, तो उसके इंजेक्टर सर्किट को भी लगा देते हैं। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे इसके ऊपर इसको जोरेक, इसको क्लीन करने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये होता है इसका रस्ट क्लीनर। तो इसको आप यूज कर सकते हैं नट बोल्ट वायरिंग। ओके, तो ये रस्ट है, तो ये रस्ट क्लीनर है। तो अभी हम इसको इससे इसके इंजेक्टर को क्लीन कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको ये लगाना होता है इस पर, ये इस तरीके से स्प्रे। तो ये इंजेक्टर पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगा और अच्छे से आपको, तो जैसा कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अभी यहाँ पर आपको इस पर इंजेक्टर नंबर 1 लिखा हुआ, लेकिन आपको क्लियरली नहीं दिखेगा। लेकिन जब हम इस पर रस्ट क्लीनर मार देते हैं तो ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। ओके, तो ये आप देख सकते हैं, ये इस तरीके से काम करता है इसको क्लीन करने का। ये देखिए, तो बिल्कुल क्लियर हो जाता है। तो अभी हमने इस तरीके से इसके सभी इंजेक्टरों पर इस रस्ट क्लीनर मार करके इसके सॉकेट को लगा देते हैं। तो ये रस्ट क्लीनर लगाने से इंजेक्टर का भी शॉर्ट नहीं होता है और कभी भी इस कार के अंदर हंटिंग या वाइब्रेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी, या वायरिंग ओपन सर्किट का कोड नहीं आएगा, जो कि चेक लाइट वगैरह शो करता है ना, तो वो प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं आएगी। तो अभी करते हैं इस कार को स्टार्ट। तो हो चुकी है पूरी फाइनल। तो फाइनली गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, इंजन स्टार्ट है और आप देख सकते हैं इंजन बिल्कुल नॉर्मल रखा हुआ है, कोई हंटिंग वाइब्रेशन वगैरह कुछ नहीं है इसके अंदर। तो करेंगे इसको पूरा कंप्लीट। ओके, तो फाइनली फ्रेंड्स पूरी कार कंप्लीट हो चुकी है। अभी हमने यहाँ पर फिटिंग कर दी है, जैसे कि इसकी इंजन असेंबली, इसके सभी फिल्टर्स और इसका इंजन कवर, और कार पूरी तरीके से वॉशिंग हो चुकी है, ड्राई क्लीन हो चुकी है। तो अभी हम करने वाले हैं कार को स्टार्ट, और स्टार्ट करके हम आपको दिखाने वाले हैं किस तरीके से इंजन का साउंड है। और अभी हम जा रहे हैं इस कार से बाई रोड यमुना एक्सप्रेसवे से दिल्ली। तो यहाँ से जाएंगे हम स्टार्टर सफारी से, और साइड से आएंगे हम BMW 3 सीरीज़ से। तो करते हैं अभी इस कार को स्टार्ट। तो लेते हैं इस कार की टेस्ट ड्राइव दिल्ली तक। तो अभी आप इंजन देख सकते हैं, इंजन एकदम स्टिल, एकदम बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन पे है, कोई हंटिंग या वाइब्रेशन, कोई नॉकिंग साउंड नहीं है। तो परफेक्टली एकदम परफेक्ट साउंड है इस इंजन का। ओके, तो कार के नीचे भी आप देख सकते हैं कोई लीकेज वगैरह कोई इशू नहीं है। तो कार पूरी कंप्लीट हो चुकी है, कार को वॉशिंग वगैरह ड्राई क्लीनिंग से सब कुछ कंप्लीट करके लिया हुआ है। तो अभी चलते हैं इस कार से दिल्ली और नोएडा सेक्टर 16। तो लेते हैं इसकी एक टेस्ट ड्राइव। तो कंटिन्यू वीडियो बने रहिए, और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। तो आप डिटेलिंग देख सकते हैं जो उस पर रबिंग, और इसमें टेफ्लॉन भी है, जैसा कि मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बिल्कुल ठीक कलर में एग्जैक्ट सामने दिख रहा हूँ कलर की। स्टेपनी कवर पर भी, बॉडी के कवर पर भी जो डिटेलिंग है कार के अंदर वो एकदम परफेक्ट है। आप मेरे को बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल शीशे की तरह, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हम हैं कार की टेस्ट ड्राइव पर, और अभी आप देख सकते हैं अभी हम आए हुए हैं यमुना एक्सप्रेसवे। तो हम जा रहे हैं अभी नोएडा सेक्टर 16 और सेक्टर 62। तो अभी इस कार की टेस्ट ड्राइव पे हैं, और कार अभी इस समय चली है 90 to 100 की स्पीड पर, और 2000 इसके RPM है।
तो कार परफेक्टली ओके है, किसी प्रकार की कोई चेक इंजन लैंप नहीं है। ओके।